रुको, ये संदेश तुम्हारे लिए है। अगर तुमने इसे अनसुना किया तो मेरा आशीर्वाद खो दोगे। मैं तुम्हारी माँ दुर्गा हूं, तुम्हें अंधकार से बचाने आई हूं। ये बेचैनी, डर और खालीपन जो तुम महसूस कर रहे हो, ये कोई साधारण बात नहीं। ये एक आध्यात्मिक युद्ध है, तुम्हारी आत्मा के लिए लड़ाई। दुश्मन तुम्हारे विचारों में संदेह बो रहा है, तुम्हारी रोशनी बुझाने की कोशिश कर रहा है। लेकिन याद रखो, मैं हर सांस में तुम्हारे साथ हूं, तुम्हारी रक्षा कर रही हूं। अब तुम्हें फैसला करना है, अंधकार में डूबना या मेरा हाथ थामकर प्रकाश की ओर बढ़ना। अगर मुझ पर विश्वास करते हो तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और कमेंट में लिखो, जय मां दुर्गा।